दोस्तों, दुनिया का हर इंसान घूमना पसंद करता है, चाहे वो अपने देश में हो, राज्य में हो या विदेश की बात की जाए। बेस्ट टूरिस्ट प्लेस हमेशा लोगों का ध्यान अपनी तरफ खींचते हैं, लेकिन घूमने के लिए जेब में पैसे या बजट का होना भी जरूरी है। आज हम आपको 10 ऐसे फेमस टूरिस्ट प्लेस के बारे में बताएंगे जो आपके बजट में भी होंगे और अपनी खूबसूरती से आपका ध्यान अपनी तरफ केंद्रित कर लेंगे। इस वीडियो में हम आपको टॉप 10 बेस्ट टूरिस्ट प्लेस इन उत्तर प्रदेश के बारे में बताने वाले हैं, जहां आपको प्राकृतिक, ऐतिहासिक से लेकर धार्मिक स्थलों से जुड़ने का मौका मिलेगा, जिन पर उत्तर प्रदेश सरकार भी अपने बजट से मोटी रकम खर्च कर रही है। तो चलिए जानते हैं उत्तर प्रदेश की 10 सबसे सुंदर और फेमस सिटीज इन यूपी फॉर टूरिज्म। पहले नंबर पे आता है लखनऊ। उत्तर प्रदेश की राजधानी और नवाबों का शहर कहे जाने वाला लखनऊ उत्तर प्रदेश टूरिज्म को शान और शौकत प्रदान करता है। लखनऊ का रूमी दरवाजा इसको 2 हिस्सों ओल्ड लखनऊ और न्यू लखनऊ में विभाजित करता है। ओल्ड लखनऊ में आपको प्राचीन इमारतें, संस्कृति और कला देखने को मिलेगी, जबकि न्यू लखनऊ में बड़ा इमामबाड़ा, भूल भुलैया, अंबेडकर मेमोरियल पार्क, मरीन ड्राइव, ब्रिटिश रेगुलेंसी, इंदिरा गांधी प्लांटेरियम और ड्रीम वन एम्यूजमेंट पार्क आपको देखने को मिलेंगे, जिन्हें घूमने के बाद का दिन रोमांच से भर जाएगा। टॉप 10 टूरिस्ट प्लेस में से दूसरे नंबर पर आता है आगरा। ताजमहल की वजह से सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में प्रसिद्ध आगरा मुगलों की राजधानी और सबसे खास जगह थी। दुनिया के 7 वंडर्स में शामिल ताजमहल उत्तर प्रदेश टूरिज्म को अलग ही पहचान दिया। हर रोज ताजमहल को देखने हजारों से लाखों लोग आते हैं। ताजमहल के अलावा आगरा में अंगूरी बाग, डॉल्फिन वाटर पार्क और आगरा का किला बेहद खूबसूरत जगह देखने के लायक हैं। टॉप 10 टूरिस्ट प्लेस में से तीसरे नंबर पे है फतेहपुर सिकरी। आगरा से 40 किलोमीटर दूर बसा ये शहर मुगल बादशाह अकबर द्वारा बनाया गया था। यहाँ आपको मुगल इतिहास से संबंधित रोचक चीजें देखने को मिलेंगी, जैसे दीवाने आम, दीवाने खास, पंचमहल, इबादत खाना, जोधाबाई पैलेस और बुलंद दरवाजा आदि देखने को मिलेगा। वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शामिल ये शहर लगभग 15 वर्ष तक मुगलों की राजधानी रही। 10 टूरिस्ट प्लेस में से चौथे नंबर पे आता है प्रयागराज। प्राचीन और ऐतिहासिक पहचान रखने वाला ये शहर संगम नगरी के नाम से भी प्रसिद्ध है, जिसे पहले इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था। इलाहाबाद किला जो मुगलों की राजधानी होने पर अकबर द्वारा बनाया गया था। यहाँ घूमने के लिए आपको खुसरू बाग, बड़ा हनुमान मंदिर, नैनी ब्रिज, आनंद भवन और इलाहाबाद म्यूजियम आदि लोकप्रिय दार्शनिक स्थल मिलेंगे। साथ ही गंगा, जमुना और सरस्वती का मिलन स्थल संगम देखने और माघ व कुंभ मेला नहाने लाखों लोग आते हैं। टॉप 10 टूरिस्ट प्लेस में से 5वें नंबर पर आता है वाराणसी। ऐतिहासिक और धार्मिक स्थलों में से एक भगवान शिव की नगरी से प्रसिद्ध ये शहर अपनी अलग ही पहचान रखता है। गंगा नदी के किनारे बसा ये शहर मोदी का क्षेत्र होने की वजह से काफी तेज विकास कर रहा है और टूरिज्म को बढ़ावा दे रहा है। 80 घाटों से भी ज्यादा यहाँ घाट है, जहाँ जाकर आपको अलग ही सुकून मिलेगा। साथ ही शाम के समय गंगा आरती भी लोगों को अपनी तरफ खींचती है। घाटों के अलावा नई काशी विश्वनाथ मंदिर, मैग्निफिसेंट तरीके से बनी पुरानी काशी विश्वनाथ मंदिर और रामनगर का किला आप मिस नहीं कर सकते। टॉप 10 टूरिस्ट प्लेस में से
छठे नंबर पे आता है सोनभद्र। उत्तर प्रदेश का आखिरी व मध्य प्रदेश से सटा सोनभद्र राज्य छोटी पहाड़ियों से घिरा है। मिर्जापुर से अलग हुआ ये क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का दूसरा सबसे बड़ा जिला है, जो सोन नदी के किनारे बसा हुआ है। अपनी प्राकृतिक मनोरम दृश्य के लिए ये स्थान अलग जगह रखता है। यहाँ टूरिज्म को इको पॉइंट्स, अघोरी का किला, रिहंद बांध और विजयगढ़ का किला, जहाँ चंद्रकांता सीरियल की शूटिंग हुई थी, आदि आकर्षक स्थल हैं। आप टूरिस्ट प्लेस में से 7वें नंबर पे है वृंदावन। भगवान श्री कृष्ण जी की नगरी से प्रसिद्ध वृंदावन सभी को एक बार जाना चाहिए। यमुना नदी के किनारे बसा ये शहर भगवान श्री कृष्ण का बचपन स्थल है। यहाँ आपको कृष्ण राधा की बहुत सी मंदिर देखने को मिल जाएंगी, जिसमें बांके बिहारी मंदिर, प्रेम मंदिर, रंगनाथ मंदिर आदि प्रमुख हैं, फेमस हैं। वृंदावन आने के बाद आपको यहाँ से कुछ किलोमीटर दूर मथुरा और गोवर्धन हिल्स भी घूमना चाहिए। आप टूरिस्ट प्लेस में से 8वें नंबर पे आता है झांसी। बेटवा और पहुज नदी के किनारे बसा ये ऐतिहासिक शहर महारानी लक्ष्मीबाई के नाम से प्रसिद्ध है। यहाँ आकर आपको झांसी का किला, रानी महल, झांसी म्यूजियम और गंगाधर राव की छतरी आदि घूमने को मिलेगा। झांसी म्यूजियम में आपको ऐतिहासिक युद्ध से जुड़ी सभी हथियार देखने को मिलेंगे। टॉप टूरिस्ट पैलेस में से 9वें नंबर पे आता है अयोध्या। हिंदू धर्म के सबसे प्रमुख स्थल में से एक अयोध्या भगवान राम की नगरी के नाम से भी जाना जाता है। सरयू नदी के किनारे बसा यह शहर अपनी पुरानी ऐतिहासिक मामलों की वजह से चर्चा में था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद यहां भगवान राम की भव्य मंदिर की स्थापना शुरू हो गई है, जिसके बन जाने के बाद टूरिज्म को काफी बढ़ावा मिलेगा। लोग अभी से मंदिर देखने और अयोध्या टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए पहुंच रहे हैं। दोस्तों, टॉप 10 टूरिस्ट प्लेस में 10वें नंबर पे आता है नोएडा। नोएडा उत्तर प्रदेश का अंतिम शहर है। उसके बाद दिल्ली का क्षेत्र शुरू हो जाता है। फास्टेस्ट ग्रोइंग सिटी में नोएडा शामिल है, जो बहुत तेज विकसित हो रहा है। साथ ही नोएडा का काफ़ी क्षेत्र इंडस्ट्रियल एरिया में भी शुमार हो रहा है। यहाँ आपको थीम पार्क, गोल्फ मैदान, एम्यूजमेंट पार्क्स, डेनिकल गार्डन, स्मेश गेम जोन और इंडिया की पहली मोटर रेसिंग सर्किट विजिट करने को मिलेगा। मतलब यहाँ आना फुल पैसा वसूल ट्रिप साबित होगी। छुट्टियों में एक बार आपको यहाँ जरूर घूमना चाहिए। दोस्तों, ये थे टॉप 10 प्लेस फॉर टूरिज्म इन उत्तर प्रदेश। आप किस स्टेट से हैं? उत्तर प्रदेश से हैं या अदर स्टेट से हैं? और आपके स्टेट में कौन सा टूरिस्ट प्लेस सबसे ज्यादा फेमस है? कमेंट में जरूर बताइएगा। और आप इस छुट्टी में किस टूरिस्ट प्लेस का इरादा कर रहे हैं, ये भी कमेंट में बताइएगा। और वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। Yeah.